वालेकुम। आपको दिखा रहे ये बेचारा माँ है, ये माँ है और ये बाप है। इस पिंजरे में से निकाल दिया गया, अंडे पे बैठ गया कोई और आकर के, दोनों माँ बाप को निकाल दिया गया है। दोनों उधर बैठे हैं, इधर अंडे पे बैठा है कोई और, किसी और के बच्चे को कब्जा करके बैठा है ये बदमाश। ये देख लीजिए, वो दोनों माँ बाप उधर डर से बैठे रहते हैं। ये मारता है जब भी आने को कोशिश करते तो। ये देखिए, और इनका रियल अंडा, इनका अंडा जो रियल है वो अंडा इनका है, ये इनकी वाइफ ये हैं। लेकिन ये क्या किया है, उसको भगा के ये कब्ज़ा करी भी है अलग, और वो दूसरे के अंडे पे कब्ज़ा किए हुआ है दूसरे रूम में अलग।